नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आर्यन मोबाइल टिप्स यूट्यूब चैनल में। अगर आप भी यूज करते हो Redmi 15C 5G का फ़ोन, तो इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आपके फ़ोन में ऑयलूम प्रॉब्लम है, जैसे कम आ रहा है, ज़्यादा आ रहा है, परफेक्ट ऑयलूम आप में फ़ोन में नहीं आ रहा, तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे इस वीडियो में लाइव प्रूफ सेटअप करके बताने वाले। फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होगा। वहाँ ऊपर सर्च बार देखने को मिलेगा, इस पर आप क्लिक करिए। यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है MONO। मोनो लिख के सर्च करोगे, फर्स्ट पे मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिल जाता है। इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो नीचे देखिए मोनो ऑडियो का ऑप्शन आप में बंद होगा, तो इसको ऑन कर देना। ऑन करने के बाद उसके नीचे ऑप्शन मिलता है जो साउंड का रहेगा ये। इसके बाद जहाँ पे आपको परफेक्ट वॉल्यूम मिलता है वहाँ पे ले जाके छोड़ दीजिए। कोई भी एक गाना या रिंगटोन कोई भी बजा के देख लीजिए, जहाँ पे परफेक्ट वॉल्यूम आपको देखने को मिलेगा वहाँ पे ले जाके आपको छोड़ देना। और यहाँ पे एक बार बैक आ जाना है, पूरा बैक आ जाइए, आपको यहाँ पे कुछ भी करना नहीं रहेगा। फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना, साउंड एंड वाइब्रेट का ऑप्शन मिलेगा, तो इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ से भी अगर वॉल्यूम आपके फ़ोन में कम है या रिंगटोन का कम है या अलार्म का कम है, कोई भी वॉल्यूम यहाँ से कम है तो बढ़ा सकते हैं। थोड़ा ऊपर की तरफ करेंगे, नीचे देखिए साउंड वाला ऑप्शन मिलता है एकदम नीचे, इस पर आप क्लिक करिए। ऊपर से दूसरा वाला ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे भी परफेक्ट वॉल्यूम का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ भी अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। इसी तरह से पूरी सेटिंग अपने फ़ोन में कर लेना है। जो भी प्रॉब्लम रहेगा 100% आपके फ़ोन में सॉल्व हो जाएगा। तो हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। अगर वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।